जय गिरनारी दोस्तों, आज हमारे पास आई है टीवीएस जुपिटर, क्योंकि इसमें इंजन में से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। इसमें बेरिंग क्रैंक के रोड दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। दोस्तों आप सुन सकते हो। दोस्तों अब इंजन की आवाज़ सुन सकते हो। दोस्तों इस तरह की आवाज़ आ रही है। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। दोस्तों अब दोस्तों इस जुपिटर को इंजन को खोल के हम आपको दिखाते हैं कि इसमें कौन से पार्ट्स ख़राब हो गए हैं। दोस्तों पहले हम इसको इंजन को खोल लेते हैं। फाइनली दोस्तों हमने जुपिटर का इंजन पूरा देखो दोस्तों खोल लिया है। अब दोस्तों हम मेन पॉइंट पे आते हैं। दोस्तों ये हमारा कनेक्टिंग रोड है, इसको चेंज करना पड़ेगा। और दोस्तों इसमें वाल नए दोनों डलेंगे और इसमें पिस्टन डलेगा नया दोस्तों। और ये हमारा वेरिएटर प्लेट जो कि ये पूरी तरह से कट चुका है और ये बूस भी उसमें ढीला हो गया है दोस्तों। ये हमारा रोलर बूस जो कि आप कंडीशन देख सकते हो पूरी तरह से कट गए हैं। 6 के 6 दोस्तों ये कट चुके हैं हमारे, इसमें ज़्यादा कट गए हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों आप इस तरह से टूट गए हैं दोस्तों। इसमें कनेक्टिंग रोड डालना पड़ेगा, पिस्टन और वाल डालना पड़ेगा दोस्तों इसमें, और इसमें पिस्टन बोर करा के नया डालना पड़ेगा दोस्तों। ये खराद वाले के पास हम इसको भेजने के बाद दोस्तों हम आपसे दिखाएंगे कि किस तरह से नई पार्ट्स आते हैं दोस्तों। इन सभी पार्ट्स को दोस्तों हम अच्छे से क्लीन करेंगे, बाद में हम आपसे दोस्तों सभी पार्ट्स हमने एकदम इंजन के क्लीन कर दिए हैं दोस्तों। देखिए आप किस तरह से दोस्तों हमने क्लीन किया है दोस्तों। जब भी आप इंजन का काम करो दोस्तों सफाई का पूरा ध्यान रखिएगा दोस्तों। अब ये हमारे हेड में दोनों वाल नए डाल दिए हैं दोस्तों हमने, और ये हमारा पुराना वाला वाल देखिए दोस्तों आप पूरी तरह से ख़राब हो गई है। और ये दोस्तों हमारा नया वाला पिस्टन जो कि ये 25 की साइज का आया है, और ये हमारा पुराना वाला पिस्टन है। देखिए दोस्तों आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों ये हमने मेन बेरिंग भी क्रैंक के नए डलवा दिए हैं। देखिए दोस्तों ये बेरिंग है, ये हमने नए डलवा दिए हैं दोस्तों, दोनों बेरिंग नए। और ये हमने कनेक्टिंग रोड भी दोस्तों नया डाल दिया है। और ये हमारी वेरिएटर प्लेट दोस्तों नई वाली जो कि इस तरह से आती है, और ये हमारी पुरानी वाली दोस्तों। ये बूस इसमें देखिए दोस्तों प्ले है इसमें ज़्यादा, तो दोस्तों इसमें जरा सी भी प्ले नहीं है दोस्तों। और नई वाली में दोस्तों ये फ़र्क आता है। और दोस्तों ये हमारे रोलर बूस जो कि ये पुराने वाले हैं, और ये दोस्तों नए वाले जो कि इस टाइप के आते हैं दोस्तों। अब हम ये पूरा इंजन फिट कर लेते हैं, बाद में दोस्तों हम आपको दिखाते हैं कि ये जुपिटर का इंजन किस तरह से इसमें दोस्तों आवाज़ आती है। फाइनली दोस्तों हमने जुपिटर का इंजन फिट कर दिया है। अब दोस्तों सुनते हैं इसकी आवाज़ कि किस तरह की आती है दोस्तों। पहले हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों एक ही सेल्फ में स्टार्ट हो गई है, और आवाज़ भी दोस्तों कंपनी जैसी हो गई है। पहले दोस्तों आवाज़ काफ़ी ज़्यादा आ रहा था इंजन में से, और दोस्तों हमने काफ़ी सारा पार्ट्स चेंज कर दिए हैं। अब दोस्तों आप आवाज़ सुनिए जुपिटर की। दोस्तों इस जुपिटर की आवाज़ कंपनी जैसी हो गई है दोस्तों। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।